अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल रज़िया का किचन। और जैसा कि व्यूवर्स आप जानते हैं, आजकल पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा स्मोक जो है वो फैल चुकी है। फ़ज़ाई आलूदगी बेहद अरूज पर है, जिसकी वजह से लोगों को सांस का, गले का, चेस्ट का इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो आज की रेमेडी इन तमाम मसाइल से छुटकारा दिलाने में आपको काफ़ी हद तक मुआवन साबित होगी। वीडियो को आपने लास्ट तक वॉच करना है। पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करना है। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए अपनी रेमेडी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए देखिए मैंने अदरक का 1 इंच का टुकड़ा लिया है और उसे मैंने छील के अब इसे मैं बिल्कुल बारीक उनसे ना वो कद्दूकश कर लूँगी। अदरक जो है वो हमारे गले के दर्द को ख़त्म करती है, स्वेलिंग को ख़त्म करती है और जो आवाज़ हमारी बैठ जाती है इसको ठीक करती है। उसके अलावा जो अदरक है ये बलगम से हमें निजात दिलाती है। तो इसे बिल्कुल बारीक देखिए इस तरह से चॉप कर लेना है, या फिर छुरी से बारीक काट लें, या फिर हावन दस्ते में इसे बिल्कुल बारीक कूट लें, तो फिर ही इसका फ़ायदा होगा। क्योंकि हमें इसका मुकम्मल तौर पे जो जूस है ना वो इस कहवे में शामिल करना है। तो इसलिए इसे बिल्कुल बारीक ही आपने चॉप करना है या बारीक बारीक काटना है। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने ये कहवा बनाना किस तरह से है। तो मैं यहाँ 2 कप कहवा बनाऊँगी, तो इसलिए उसके लिए मैंने 1 इंच का अदरक का टुकड़ा से वो कद्दूकस करके रख लिया है। अब मैं एक पैन के अंदर 3 कप पानी डालूँगी। 2 कप कहवा बनाने के लिए 3 कप पानी डालूँगी, तो 1 कप पानी उनसे वो पक-पक के खुश्क हो जाएगा, बाकी 2 कप कहवा हमारा बाकी रह जाएगा। तो 3 कप मैंने पानी डाल के इसे चूल्हे पे रखा है, तो जैसे ही देखिए इसमें बबल्स आना स्टार्ट हो गए हैं, तो अब मैं इसके अंदर अदरक डाल दूँगी जो कि मैंने कद्दूकस करके रखा हुआ था। ठंडे पानी में आपने नहीं डालना। इसे इसी तरह से जब बबल्स आने लगे, पानी थोड़ा-सा गर्म हो जाए, तो फिर आपने इसके अंदर अदरक शामिल करना है। अब उसके अलावा जो चीज़ें डालनी हैं, उनमें देखिए 4 अदद लौंग हैं, 1 सब्ज़ इलायची है और 2 अदद दालचीनी की स्टिक्स हैं। तो ये जो चीज़ें मैं डाल रही हूँ, ये भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। जो 4 लौंग, 1 सब्ज़ इलायची, दालचीनी के 2 टुकड़े हैं। दालचीनी भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है नज़ला, ज़ुकाम और खाँसी में। जो लौंग है, वो गले की दर्द में और सीने की जकड़न में बहुत ज़्यादा फ़ायदा देते हैं। अब इनको हम अच्छी तरह से पकाएँगे और इसमें एक चीज़ जो सी ना वो मैंने और शामिल करनी है, जो कि पुराने से पुरानी खाँसी और बलगम को ख़त्म कर देती है, और जो बलगम गले में अटकता है ना, उसे भी ख़त्म करके जो कीड़ा महसूस होता है, उसे भी ये ख़त्म कर देगी। वो हैं ये बे लीव्स, जिन्हें हम तेज़ पत्ते कहते हैं। तो ये तेज़ पत्ते 2 अदद तोड़ के मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं। अब इसको अच्छी तरह से पकने देंगे यहाँ तक कि ये कहवा जो सा पक-पक के 2 कप रह जाए और 1 कप पानी जो सा इसमें से वो खुश्क हो जाए। क्योंकि इन चीज़ों का जो अरक और फ्लेवर है वही हमें फ़ायदा पहुँचाएगा और उसी से ही हमारी नज़ला, ज़ुकाम, खाँसी, गले की दर्द और सीने की जो जकड़न है वो ठीक होगी। तो इसलिए आपने इसे मीडियम फ्लेम पे पकने देना है बहुत अच्छे तरीके से, यहाँ तक कि ये 2 कप कहवा हमारा बाकी बचे। तो आपने डेली इसे सुबह-सुबह बना लेना है। 1 कप आप सुबह में लेंगे और मैं अभी आपको इसके इस्तेमाल का तरीका भी बताती हूँ कि आपने इसे किस तरीके से इस्तेमाल करना है। तो देखिए ये पक चुका है, मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया है और 2 कप रह गया है हमारा। अब मैं 1 कप लूँगी, इसमें मैं छान के ये कहवे को डाल लूँगी। तो ये देखिए 2 कप बचा था, 1 कप मैंने निकाली और 1 कप मैंने उनसे सेव कर लेना है आपने। अब अगर आपको शुगर है तो फिर आप इसे इसी तरह पी लें। शुगर वाले जो से हम इसमें कुछ भी ना डालें, इसी तरह से पी लें। बहुत ही मज़े का टेस्ट है इसका। ज़रा भी ऐसा टेस्ट नहीं है कि जो नागवार हो, बड़ी मज़ेदार इसका ज़ायका है। तो अगर आपको शुगर वगैरह नहीं है तो फिर आप इसके अंदर 1 चम्मच शहद ऐड कर लें। तो ये सोने पे सुहागे का काम देगा। शहद को अच्छी तरह से मिक्स कर लें और गरम-गरम ही इसको पी लेना है। 1 कप आपने सुबह में पीना है और 1 कप आपने शाम में पीना है। छोटे बच्चे जो हैं उनको भी आप बना के दे सकते हैं और उसके अंदर आप चीनी भी शामिल कर सकते हैं बच्चों के लिए। तो बड़े जो से उनको आप इसी तरह दे दें। बच्चे अगर चीनी पसंद करते हैं तो चीनी डाल दें। तो ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रेमेडी है। नज़ला, ज़ुकाम, खाँसी, गले में दर्द और सीने की जकड़न, उसके अलावा जो बलगम है जो कि हमारे गले में अटकती है, उसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। रेमेडी पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इंशाल्लाह मिलूंगी नेक्स्ट अच्छी-अच्छी रेमेडीज़ के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।